हेलो दोस्तों, मैं बलराम दास और आप लोग देख रहे हैं राम इलेक्ट्रॉनिक्स। तो हमारे पास एक एलजी का एलईडी टीवी है जो कि 24 इंची से छोटा है थोड़ा सा। तो हम इस पे जब वॉल्यूम देते हैं तो इसमें देख सकते हैं आवाज़ नहीं आ रहा है कुछ भी, वॉल्यूम फुल है। और हमारे सेट टॉप बॉक्स का भी वॉल्यूम फुल है, देख सकते हैं इसमें कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। तो इसका क्या ख़राब है देखते हैं, आईसी या स्पीकर दोनों से एक ख़राब है या दूसरा कुछ फॉल्ट है। तो ये 20 इंच का एलईडी टीवी है, तो इस पर क्या चीज़ ख़राब है चेक करेंगे। ये ऑडियो, ये हो गया वीडियो, ये हो गया एडाप्टर। तो ये गिर गया, इसके बाद में लग गया ड्रिल आ गया, इसको आ गया ओके। यहाँ से उठाता हूँ बस, ये तो निकलता हूँ इसको बाहर। तो हमने इसको निकल लिया हूँ। तो इसका जो स्पीकर है, स्पीकर को सबसे पहले हम चेक करते हैं। कंटिन्यूटी लगा दिया हूँ। तो यहाँ पर हम इसका चेक कर लेते हैं। तो ये ख़राब है स्पीकर, इसको तो ये भी ख़राब है। दोनों स्पीकर हमारा जो है कट चुका है। तो इसको निकल के हम दूसरा स्पीकर लगाते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पर दूसरा स्पीकर है फिलहाल मेरे पास, ये वाला। कनेक्ट करने के बाद हम इसमें आवाज़ लगा के चेक करेंगे। तो ये लगा दिया हूँ। तो पावर केबल देता हूँ इस पर। ये भी केबल यहाँ पर तो आ गया है, सुन सकते हैं इसमें जो साउंड है वो भी आ चुका है। तो परफेक्ट हो गया है, ठीक है। तो हमारा इसमें जो है कि स्पीकर ख़राब था,